हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग सब। मेरा नाम है अली रज़ा शालवानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है सब कुछ सीखो। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपका जितना भी पुराना नज़ला क्यों ना हो, उससे आप कैसे जो है वो बच सकते हैं। और आपको साइनस का मसला है या आपको नाक की हड्डी का मसला है, तो आपका नज़ला किस तरीके से ख़त्म होगा, तो देखते रहें। हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले ये घी हमने लिया है, ये जो है वो बादाम का पाउडर है, बादाम को हमने पीस लिया है, अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। ये जो है वो सूजी है, 1 गिलास हमने पानी का ले लिया है। और ये जो है वो केमिकल के बगैर का जो है वो गुड़ है, ये इजीली आपको मार्केट में मिल जाएगा। इसका हमने छोटे छोटे पीसेस काट लिए हैं। अच्छा, याद रहे ये केमिकल बगैर का गुड़ है। तो ये बादाम है जिसको हमने क्रश किया था पाउडर में। तो बेसिकली ये जितनी भी इंग्रेडिएंट्स हैं, ये जो है वो आपका इम्यून सिस्टम वो बढ़ाएगी। और जो आपको पॉल्यूटेंट्स और जितनी भी चीज़ें आपको नज़ले के लिए जो अफेक्ट करती हैं, तो आपका इस चीज़ से जो है वो नज़ला ख़त्म होगा और आपका इम्यून सिस्टम बढ़ेगा। इसे जो है हम मिला के एक हलवे नुमा जो है वो चीज़ बनाएंगे। सबसे पहले हमने जो है वो सूजी डाल दी है। अब इसको हम ब्राउन होने का इंतज़ार करेंगे, इसको हिलाते रहेंगे जब तक ये ब्राउन हो जाए। ये आप देख सकते हैं हमने फ्लेम बढ़ा दी है ताकि ये जल्द से जल्द जो है वो ब्राउन हो जाए। ये बिल्कुल सीरे की तरह बनेगा। और हलवा जो होता है, जो आपने हलवा पूरी के वालों के पास खाया होगा, बिल्कुल उसी तरीके का होता है और उसका जायका भी बहुत अच्छा होता है। अगर ये आप डेली खाएंगे डेली बेसिस पे, तो ये आपकी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है और आपको नज़ला भी नहीं होगा। आप ये क्लोजली देख सकते हैं, ये ब्राउन होते जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। और सबसे बड़ी बात, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और गुड़ जो है वो गुड़ वैसे ही हेल्दी होता है, इसमें हमने चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया। और याद रहे कि आपको केमिकल बगैर का गुड़ चाहिए। ये आपने घी ले लिया है थोड़ा सा। अच्छा, इसकी जो क्वांटिटी है वो मैं जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि आप एग्जैक्ट क्वांटिटी डालें। तो ये एक बंदे के लिए है, तो आप डेली जो है वो इतनी क्वांटिटी का बना के आप अगर सुबह ऑफिस जाने से पहले ये खा के जाएंगे, या आपने कोई भी आपका काम है आप सुबह खा के जाएंगे ये, तो आपको ये डेली बेसिस पे खाना है थोड़ा सा। और बादाम के तो आपको पता है कितने जो है वो बेनिफिट्स हैं। तो ये सारी जो है ना वो हेल्दी चीज़ है। ये देखें, हमने घी डाल के इसको हम थोड़ा सा और जो है वो हिलाएंगे। ये आप अपने बच्चों को भी दे सकते हैं घर में, और आप खुद भी खा सकते हैं। अब इसमें जो है हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, बल्कि जो पूरा ग्लास है हमने इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा ये लिक्विड फॉर्म में रहेगा। हलवा भी जो है आपको पता है कि थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में होता है। अब जो है हम गुड़ के पीसेस डाल देंगे छोटे, तो गुड़ जो है वो पिघल जाएगा इसमें, इसी पानी में। इसको ज़्यादा देर नहीं लगती है पकने में। ये देख सकते हैं इसमें उबाल आ गया है। हमने जो है वो चूल्हे की आंच जो है वो तेज़ की है थोड़ी सी, ताकि ये जल्दी पक जाए। इसको हम हिलाते रहेंगे ताकि जो है वो इसमें गड्ढे ना बने। और जो बादाम का पाउडर है वो हम आखिरी में डालेंगे सबसे। आपको मैं फ्लेम भी बार बार दिखा रहा हूँ कि कितनी रखी हुई है हमने।
ताकि आपको अंदाज़ा हो सके। ये रेमेडी आपको कोई नहीं बताएगा और ये इतनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है कि आप ट्राई करके आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको फ़ायदा हुआ कि नहीं हुआ। ये देख सकते हैं हम, इसमें उबाल आते जा रहा है। अब जो हम ये बादाम का जो क्रश है, अब वो हम इसमें डालेंगे। 1 चम्मच डालेंगे, वो काफ़ी रहेगा। थोड़ा सा और भी आप डाल सकते हैं। इसको अब और थोड़ा सा मज़ीद हिलाएंगे। इसका कोई टाइम नहीं है, आप रात को भी खा सकते हैं, सुबह भी खा सकते हैं। पर दिन में एक बार आप ये ज़रूर खाइएगा और आपको नज़ले में जो है वो एकदम से जो है वो अचानक से इतना रिलीफ हो जाएगा आपको कि आपकी जितनी भी ये मेडिसिन्स हैं सब छूट जाएंगी। क्योंकि एंटी एलर्जी है वो एक सर्टेन टाइम के लिए आपको असर करती है, उसके बाद वो भी अपना असर छोड़ देती है। और बाकी जो नेज़ल ड्रॉप्स हैं और जितने भी स्टेरॉइड्स हैं उसका कोई लॉन्ग टर्म बेनिफिट नहीं है और उल्टा नुकसान है उसको। आप ये देखें, ये ऑलमोस्ट बन चुका है, एक थिक लेयर फॉर्म में ये आ चुका है। अब आप इसे खा सकते हैं। तो इसे गाइस ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स कि आपको फ़र्क पड़ा कि नहीं पड़ा। थैंक यू वेरी मच।